एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है इस चैनल पर। आज मैं 20 जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आई हूं जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। मेरे रोज जीके से संबंधित वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे। 1 नंबर का क्वेश्चन है, इलाहाबाद का पुराना नाम क्या है? प्रयाग। दूसरा क्वेश्चन है, गुलाबी शहर किसे कहा जाता है? जयपुर को इसका आंसर होगा। तीसरा नंबर का क्वेश्चन है, नागालैंड की राष्ट्रीय भाषा क्या है? तो इसका आंसर है अंग्रेजी। चौथा नंबर का क्वेश्चन है, लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह है? तो इसका आंसर है 36। पांचवा नंबर का क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका आंसर है नील नदी। छठवां क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार की अर्थव्यवस्था है? तो इसका आंसर है मिश्रित अर्थव्यवस्था। सातवां नंबर का क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट किसने प्रस्तुत किया था? तो इसका आंसर है R.K. शनमुखम चेट्टी ने। आठवां नंबर का क्वेश्चन है, प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? तो इसका आंसर है 1951 ईस्वी में। 9 नंबर का क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कहाँ बांटे जाते हैं? तो इसका आंसर है स्टॉकहोम में। 10 नंबर का क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत में किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर है असम राज्य में। 11 नंबर का क्वेश्चन है, किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर है गोदावरी को। 12 नंबर का क्वेश्चन है, एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो इसका आंसर है यांगत्से नदी को। 13 नंबर का क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर है मुंबई में। 14 नंबर का क्वेश्चन है, भारत के जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना है? तो इसका आंसर है 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। 15 नंबर का क्वेश्चन है, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर है अमरकंटक पहाड़ियाँ में। 16 नंबर का क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा में क्या होता है जिससे वनस्पतियाँ नष्ट हो जाती है? तो इसका आंसर है कार्बन मोनोऑक्साइड। 17 नंबर का क्वेश्चन है, विद्युत चुंबक के रूप में सामान्यतः किस धातु का उपयोग होता है? तो इसका आंसर है लोहा। 18 नंबर का क्वेश्चन है, गुणसूत्र किससे बनते हैं? तो इसका आंसर है DNA तथा प्रोटीन। 19 नंबर का क्वेश्चन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ज्यादातर कहाँ इस्तेमाल होते हैं? तो इसका आंसर है रेफ्रिजरेटर में। 20 नंबर का क्वेश्चन है, पौधे किसकी अधिकता के कारण मुरझाने लगते हैं? तो इसका आंसर है वाष्पोत्सर्जन के कारण। इसी तरह मेरे वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।